नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका सेहत तहलका में। आज के इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे बदलते मौसम में सर्दी, खांसी, जुकाम और गले की खराश जैसे वायरस से कैसे बचा जा सकता है। देखिए, बदलते मौसम में ज्यादातर लोग सर्दी, खांसी और गले की खराश की चपेट में आ ही जाते हैं। वैसे तो ये बीमारियां काफी कॉमन है, लेकिन जब भी किसी इंसान को ये लग जाती है बीमारियां, तो इंसान की रोजमर्रा की जिंदगी काफी इम्बैलेंस हो जाती है। इससे बचाव के लिए काफी लोग दवा का सहारा लेते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जो इससे बचने के लिए घरेलू नुस्खे अपनाते हैं। तो आज के इस कार्यक्रम में हम आपको उन्हीं घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाले हैं। देखिए, सबसे पहला है सूखे अदरक के पाउडर के साथ उबला हुआ पानी। देखिए, ये पानी मेटाबॉलिज्म में सुधार करने में मदद करता है और पाचन के साथ साथ आपके गले को भी ये शांत करता है। इसके अलावा जो कफ जमा रहता है उससे भी राहत दिलाने में ये पानी मदद करता है। इसे बनाने के लिए आप 1 लीटर पानी में आधा छोटा चम्मच सौंठ पाउडर या फिर कह लीजिए कि फ्रेश अदरक का टुकड़ा डालकर मीडियम आंच पर 10 मिनट तक उबाल लें। फिर इसे छान लें और इसे कमरे के टेम्परेचर पर आने दें और फिर इसे स्टील की बोतल में डालिए या फिर स्टील के ग्लास में डालकर पी लीजिए। इससे आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा एक हर्बल मिश्रण भी आता है जो आपको राहत दिलाने में मदद करता है। जैसे कि इसके लिए आपको करना क्या है, आधा छोटा चम्मच हल्दी का लेना है, आधा छोटा चम्मच सूखा अदरक पाउडर, 1 काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच शुद्ध शहद को मिलाकर इसे दिन में 2-3 बार लें। इसे खाने से 1 घंटे पहले या 1 घंटे बाद में लें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। साथ ही हल्दी के पानी से अगर आप गरारे करते हैं तो वो भी आपको राहत दिला सकता है। आपको करना क्या है, 1 गिलास पानी में 1 चम्मच हल्दी डालकर 3-4 मिनट तक उसे उबालना है। फिर इस पानी से दिन में 2-3 बार गरारे करने हैं। ये सभी के लिए काम करता है, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों। बच्चों के लिए इसे बना रहे हैं तो खुराक को थोड़ा कम रखें। उसके अलावा अगर एक आयुर्वेदिक काढ़े की बात करें तो क्या करना है, आपको 2 गिलास पानी लेना है। इसमें मुट्ठी भर तुलसी के पत्ते डालने हैं, 5-7 पत्ते पुदीने के, उसके साथ ही 1 छोटा चम्मच अजवाइन का डाल लें, आधा छोटा चम्मच मेथी, आधा छोटा चम्मच हल्दी और इसे मीडियम आंच पर 7 से 10 मिनट तक उबाल सकते हैं और इससे आपका काढ़ा तैयार हो जाएगा और आप पी सकते हैं। तो ये थे कुछ घरेलू नुस्खे जो बदलते मौसम में आपको सर्दी, खांसी, जुकाम और गले की खराश जैसे संक्रमण से बचा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर कीजिए। और ऐसे ही सेहत संबंधित अधिक जानकारियों के लिए जुड़े रहिए सेहत तहलका के साथ। शुक्रिया।